Please open your book, chapter number 2, offer and acceptance, business law. Have you opened? Yes, ma'am. Yes. Yes, ma'am. Let me open the slides. Wait a minute. Desktop. Yes, this one. Okay. जी, I'm going to share a slide with you. So, here there is offer. Yes. Got this slide? Chapter number 2, it's offer. According to Contract Act 1872, offer is defined under section 2A when one person signifies to another his willingness to do or to abstain from doing anything with a view to obtaining the assent of that other to such act or abstinence, he is said to make it purchaser. So offer ki definition yahan pe agar aap dekhiye, इन्होंने बहुत क्लियरली आपको सेक्शन 2A में ऑफर की डेफिनेशन बताई है कि जब एक शख्स दूसरे शख्स को कोई चीज सिग्निफाई करता है और वो सिग्निफाई वो अपने एक्ट से करता है, अपने कंडक्ट से करता है, करता है, लिख से करता है, और सिग्निफाई करने के पीछे उसका मकसद क्या है कि रजामंदी ले व्यू टू ऑब्टेनिंग द एसेंट ऑफ दैट अदर, मींस के वो दूसरे की मर्जी लेना चाहता है कि क्या वो उसकी इस ऑफर के बारे में क्या जवाब देना चाहेगा. तो दैट्स मीन दैट ही इज सेट टू मेक ए proposal. Huh? Are you people reading this slide? Yes, ma'am. Okay, have you got it? So, what is an offer? Yes. Examples aapke book mein di hui hain ki a offer to sell his watch to B for rupees 100. It means A makes an offer to B. It's a simple offer. Jis tarah humne लास्ट चैप्टर में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट किया था. कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में आपको पता है आपका फर्स्ट एसेंशियल ऑफ ए वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्या था? क्या था फर्स्ट एसेंशियल ऑफ ए वैलिड कॉन्ट्रैक्ट? यस, व्हाट वाज दैट? ऑफर एंड एक्सेप्टेंस. यस, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस. सो दैट एसेंशियल वी आर गोइंग टू डिस्कस इन दिस चैप्टर इन ए वेरी डिटेल्ड मैनर. So here first we will go for this offer. So offer definition मैंने आपको बताई है. इसके बाद इसकी examples मैं अब आपको बता रही हूँ कि दूसरी example यहाँ लिखी हुई है कि A promises to sell his car to B for rupees 3 lakh. It means that A makes an offer to B. Simple, ठीक है? यहाँ पे कुछ मुश्किल नहीं है. So that's called an offer when someone gives his assent to do something in order to obtain the view of the other, then that's mean that person is offering something. Now it's up to the second person that either he accept that offer or reject that offer. Okay, so this is what the offer is. Now next slide. Here there are parties to offer, right? Have you got this? Parties to offer. So who are the parties to offer means who are the persons that is there, that are there in that offer. The person who is making the proposal is called offerer or promiser or proposer, and the person to whom the proposal is made is called the offeree or promisee. Okay, so here there is one person who makes the offer is called offerer. And the other person making the proposal made is called
person who is making the proposal is called offer. Yes. The person who is making the proposal is called offer. Yes. And the person to whom the offer is made is called the offeree. Okay. For example, A made an offer to B to buy the house. Here A is the offerer or promiser or proposer and B is the offeree. समझ आई आपको इसकी? Yes, ma'am. ठीक है, ये मैं और लोगों को एडमिट कर लूं. यहाँ पे कुछ और हमें ज्वाइन कर रहे हैं. ये मैंने आपको तकरीबन एक घंटा पहले इसीलिए ही टाइम बता दिया था ताकि आप लोग इस टाइम प्रेजेंट हो, और इस तरह फिर अगर हम यू ज्वाइनिंग में लगे रहे तो आगे ही वो 20 मिनट का लेक्चर होता है, फिर वो ज्यादा देर हो जाएगी. सो मेक श्योर कि जब मैं आपको कोई टाइम दूं तो उस टाइम आप लोग प्रेजेंट हो. सो So these are two persons in an offer. One is called the offerer and the second is called the offeree. ठीक है? अब मैं आपसे अगली स्लाइड शेयर कर रही हूँ. That is about the essentials of a valid offer. Okay? Let me go there. आई नहीं अभी तक. नहीं आई. है? नहीं. अपने माइक्स प्लीज अपने माइक्स ऑफ करें सो दैट यू कैन कंसंट्रेट ऑन द लेक्चर. हाँ, हियर देयर आर एसेंशियल्स ऑफ अ वैलिड ऑफर. कैन यू पीपल सी दैट? यस मैम. तो हियर वी विल. मैंने आपके लिए स्लाइड्स बनाई हैं ताकि मैं आपको इसको बता सकूं. Essentials of a valid offer में देखिए, अब हम बुक भी साथ में खोलिए तो मैं आपको इसको वन बाय वन सारे essentials को डिटेल में बताती हूँ. फर्स्ट वन इज एक्सप्रेस और इम्प्लाइड. एन ऑफर मे बी एक्सप्रेस्ड और इम्प्लाइड. एन ऑफर विच इज मेड बाय वर्ड स्पोकन और रिटन इज कॉल्ड एन एक्सप्रेस ऑफर. एंड एन इम्प्लाइड ऑफर अपीयर्स फ्रॉम एक्शन कंडक्ट ऑफ द पार्टीज कोर्स ऑफ डीलिंग्स एंड सर्कमस्टांसेस. राइट, जिस तरह से कि आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था कि कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्रेस भी होता है और इम्प्लाइड भी होता है, इसी तरह ऑफर भी एक्सप्रेस भी होती है और इम्प्लाइड भी होती है. कि ऑफर आप वर्ड्स के जरिए भी दे सकते हैं और ऑफर आप लाइक अपने एक्शन के जरिए भी दे सकते हैं. यहाँ पे दोनों एग्जांपल्स दी हुई हैं. एम सेज टू एन दैट ही विल सेल हिज मोटरसाइकिल टू हिम फॉर ₹40,000. लाइक अब ये बोल रहा है अपने मुंह से तो मतलब इट इज एन एक्सप्रेस ऑफर. But if a railway coolie carries the luggage of B without asking to do so, so here B allows him to do so, so it is an implied offer, right? कि इसमें यहाँ पे वो बोल नहीं रहा है, यहाँ पे वो अपने action से show कर रहा है वो coolie कि वो उसका ये काम करने में interested है. और दूसरा शख्स फिर क्या कर रहा है, उसमें उसको कोई जवाब नहीं दे रहा और उसको वो काम करने दे रहा है, तो मतलब वो सक्सेस की तरफ जा रहा है. ठीक है. सेकंड इज लीगल रिलेशंस. लीगल रिलेशंस में आप पढ़िए तो लिखा हुआ है कि द ऑफर मस्ट बी मेड इन ऑर्डर टू क्रिएट लीगल रिलेशंस, अदरवाइज देयर इज नो एग्रीमेंट. लीगल रिलेशन मींस देयर मस्ट बी समथिंग. ये जो हैंड रेस कर रहे हैं मैं इनको भी बाद में सुनती हूँ. ओके, लेट मी फिनिश द लेक्चर देन आई विल आंसर योर क्वेश्चंस. ठीक है, प्लीज वेट. द ऑफर मस्ट बी मेड इन ऑर्डर टू क्रिएट लीगल रिलेशंस, अदरवाइज देयर इज नो एग्रीमेंट. ठीक है, लाइक जिस तरह मैंने आपको लेक्चर फर्स्ट में बताया था कि इन्विटेशन देना एक चाय के लिए डिनर के लिए, दिस इज ए सोशल एग्रीमेंट. बट इफ ए ऑफर्स टू सेल हिज वॉच टू बी फॉर ₹200 and B agrees, so it is an agreement because the parties intend to create the legal relations. Okay, are you people listening to me? Yes, ma'am. Good. Then third one is definite and clear. Offer must be definite and clear. If the terms of an offer are vague, then it cannot be called a valid offer. ठीक है. जिस तरह essentials of a valid contract में certainty of terms थी ना, उसी तरह से ये definite and clear है. कि offer भी definite and clear होनी चाहिए, मतलब ये ना हो, किसी को शक ना हो. किसी के पास दो bikes हैं और वो अपने bike बेचने की बात कर रहा है तो भाई कौन से वाला bike. ठीक है, किसी के पास दो mobiles हैं और वो mobile बेचने की बात कर रहा है तो कौन से वाला mobile.
means ki the offer should be definite and clear. Yahan example di hui hai. A has two motorcycles. He offers to sell one motorcycle to B for ₹27,000. So it is not a valid offer because it is not clear that which motorcycle he wants to sell. Right? Two motorcycles hain uske paas, so usko clear karna hoga ki kaun se wala motorcycle, kaun si company ka, kya color. So tab wo cheez fir clear hogi. Theek hai? Are you getting my point? Next one is yes, ma'am. Invitation to offer. Invitation to offer, darasal offer se fark hoti hai. An invitation to offer is not an offer. In an invitation to offer, the person making the invitation does not make an offer, but only invites the other party to make an offer. ठीक है, ये इस तरह से है कि जिस तरह कोई चीजों की बोली लगेगी, किस चीजों को ऑक्शन सेल जिस तरह से होती है वो है यहाँ पे. ये मैं अभी लोग ज्वाइन किए जा रहे हैं साथ साथ, तो जिस वजह से मुझे बार बार उधर जाना पड़ रहा है. ठीक है, हमारे पास 29 पार्टिसिपेंट्स इस टाइम हो चुके हैं. आप कोशिश किया कीजिए शुरू के 5 मिनट्स में अगर सब ज्वाइन कर लें, 10 मिनट्स में. चलिए आज को हमारा थोड़ा सिस्टम ऐसा था, अब आप लोगों को इंशाल्लाह ताला जैसे जैसे ये चलेगा हमारा सिस्टम, तो मैं आपको टाइम पहले बता दिया करूंगी, घंटा दो घंटे, ताकि मैं भी और आप भी फिर उस टाइम बिल्कुल प्रिपेयर हों लेक्चर लेने के लिए. ठीक है, तो राइट टाइम बता दें, उस टाइम ऑनलाइन हो जाए करेंगे और आप लिंक सेंड कर दिया करना. जी, स्पेसिफिक एंड जनरल. नेक्स्ट इज स्पेसिफिक एंड जनरल. स्पेसिफिक ऑफर क्या होता है? मैम ये सबकी आवाज प्लीज म्यूट कर दे. मैंने तो की हुई है, आपको आ रही है आवाज? सबकी, सबकी नहीं, सबकी कर दे, किसी के पीछे साउंड आता है तो उसकी वजह से आपकी ड्रॉप हो रही होती है. एक मिनट फिर, लेट मी स्टॉप शेयर, तब मैं देखती हूँ जी कौन कौन है. जी आप सब भाई अपनी अपनी वॉइस म्यूट पे लगा देना. हाँ यार प्लीज ऐसे कर दो, करो जल्दी यार भाई, क्योंकि पीछे किसी के सब्जी वाला आ रहा है, किसी के कोई आ रहा है यार.